नया दिन नई कहानी, और रोज़ रोज़ एक ही तरह की ज़िंदगी जी जी के मानो ज़िंदगी बेरंग सी हो गई है। और मेरी इस बेरंग सी ज़िंदगी में अगर कोई रंग घोलने का काम करता है तो वो है पुराने गीत और मेरे हाथ की बनी एक कप चाय। मानो ज़िंदगी फिर से रंगीन हो गई। तो जनाब, बात यह है कि हमने अपनी ज़िंदगी को रंगीन बनाने के ढूंढ लिए हैं और भी तरीके, और आज है होली और हमने डिसाइड किया है कि अब होली जो सेलिब्रेशन होगा वो होगा हमारे गांव। और फिर क्या था, निकल पड़े एक और कहानी बनाने। मैं निकला गड्डी लेके और सड़क पे एक मोड़ आया, उत्थे गड्डी खराब और सारी एक्साइटमेंट खत्म। मगर पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त। एक फैक्ट है जो मैंने नोटिस किया है कि इंडिया में ये फेस्टिवल ही तो हैं जो शायद अपनों के बीच की दूरियां बढ़ने नहीं देते, वरना तो शायद हम कब के अकेले हो गए होते। आज है सोमवार और आज ही रंगों की होली खेली जाएगी और आज ही असली मजा आने वाला है होली का। मगर उससे पहले एक छोटी सी पूजा और फैमिली के साथ बिताया गया बेश कीमती समय, जिन लम्हों को समेट के रखना बनता है। और अब वक्त था होली के शुभारंभ, तो यलगार हो आक्रमण, कोई भी बच के ना जाने पाए, सबको रंगा जाएगा। प्रेम के सारे मंत्र रट के तेरी खोज में दर दर भटके, खोल दे राधा पटकूं कटके सारा रात। लोग बताएं जमुना तट के रूप है तेरा सबसे हटके, जो देखे वो रास्ता भटके सारा रा, सारा रा, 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 इस रंगों के त्योहार में थी खूब सारी मस्ती और अपनों का प्यार, जो जिंदगी को इसी तरह रंगीन बनाए रखने के लिए काफी। और ये हैं होली के पारंपरिक गीत, जिनके बोल सदियों पुराने हैं मगर आज भी होली में चार चांद। लेकिन इन सब के बीच में मैं कहाँ था, मैं यहाँ था। और मुझे देख के आपको लग ही गया होगा कि काफ़ी अच्छे से होली खेली है। खैर, मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, तब तक के लिए अलविदा।